preview। वर्तमान सबुठु बड़ खबर 22 रु पुणी भिजिब ओडिशा। आसंता 22 तारिख रु राज्य रे पुणी थरे पाग बदलिब एवं वर्षार परिमाण बढ़िब। 25 तारिख रे बंगोपसागर पुणी एक लघुचाप सृष्टि होवार संभावना रही। तेबे एही नुआ लघुचाप केते घनीभूत हेबो एवं या प्रभाव रे केउ जिल्ला रे वर्षा हेबो से नै संपूर्ण अपडेट जानिबा, किंतु ता पूर्वरु लाइक कर दिंतु सांग को बो मत शेयर करते आपन जो आम चैनल को प्रथम थर आम चैनल को एवं सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन क्लिक कर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखंतु जहाफल जब भी जेकोसी लेटेस्ट न्यूज अपलोड कले आपन सब नोटिफिकेशन द्वारा पाई पारिबे। जानिबा आजिर संपूर्ण खबर। लगाण वर्षारू राज्यवासी को एबे निस्तार मिलिब नाही। आसंता 22 तारिख रु ओडिशा रे पुणी पाग बदलिबो एवं वर्षार विस्तृति बढ़िबो। आंचलिक पाणीपाग केन्द्र ताजा सूचना अनुसार 22 तारिख दिन उत्तर एवं उपकूल ओडिशार अधिकांश स्थान में घड़घड़ी सह वर्षा होबार आशंका रही। विशेषकर मयूरभंज जिले में यह दिन प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। सेहीपरि 23 और 24 तारिख में उत्तर ओडिशार केउंझर और मयूरभंज जिले में प्रबल वर्षा होबार आकलन करा जायछि। लगातार वर्षा हेले तलिया अंचल में पानी जमीवा सह नदी जलस्तर वृद्धि पाइबार आशंका रही। तेणु यह सब जिलावासी को सतर्क रहिबाकु परामर्श दिया जायछि। अन्यपटे वर्तमान पानीपाग स्थिति उपर नजर पकाइले झारखंड और गांगेय पश्चिमबंगर उत्तर भाग में एक अवपात बा डिप्रेशन सक्रिय रही। यह आहरी दुर्बल हो जहाँ फल यार प्रभाव ओडिशा उपर विशेष पड़े नहीं, किंतु यह सिस्टम दुर्बल होगा क्षणी बंगोपसागर पुणी थे नुआ हलचल आरंभ हो विशेषज्ञ मत रखिंट। पाणीपाग वैज्ञानिक आकलन अनुसार वर्तमान सक्रिय थी लघुचाप आभ्यंतरीण भारत आड़ को अतिक्रम करने पर पागरे सामान्य परिवर्तन आसब। अर्थात 20 रु 24 तारिख पर्यंत वायुमंडल में एक प्रकार सामयिक विराम स्थिति पाणीपाग भाषा कहले ब्रेक देखादेव। किंतु यह शांत परिवेश बेसी दिन रहिब नाही, कारण मौसुमी ट्रफर पूर्व भाग पुणी थे सक्रिय होगाकू जाउछि, जहाँफल उत्तर पश्चिम और ताकू लगी रही केंद्रीय बंगोपसागर अंचल में जलीय बाष्पर मात्रा ढेर वृद्धि पाइब एवं वायु संचालन प्रक्रिया त्वरित होब। यही प्रक्रिया ही आसंता 25 रु 28 तारिख भितर एक नुआ लघुचाप सृष्टि बाट भिटाइब। आ लघुचाप संपूर्ण सृष्टि आगु अर्थात 22 तारिख रु ही राज्य में वर्षार परिमाण बढ़िब। पागरे ही लुचगाड़ी खेल भितर चाषी मानकु मध्य निज फसल सुरक्षा पाई आगुआ पदक्षेप नेबाकू परामर्श दिया जायछि। बड़ कथा है चलित ऋतु में गोटे पर गोटे लघुचाप राज्य को लगातार भिजाऊँगी। उत्तर झारखंड एवं संलग्न दक्षिण पश्चिम बिहार और उत्तर पूर्व उत्तर प्रदेश उपर अवपात दुर्बल हो स्पष्ट लघुचाप क्षेत्र में परिणत होइछि। यह पश्चिम और उत्तर पश्चिम दिग गति करुवा बेले आगामी 24 घंटे दक्षिण पूर्व उत्तर प्रदेश संलग्न उत्तर छत्तीसगढ़ एवं उत्तर पूर्व मध्य प्रदेश अंचल में अग्रसर होबार संभावना रही। एपटे आसंता 24 घंटे राज्यर वर्षार विशेष संभावना नथिबारु पाणीपाग विभाग पक्षरु कौनसी चेतावनी जारी करा जाय नाही। तेबे आसंता 21 तारिख में मयूरभंज केउंझर सुंदरगढ़ जिले में बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा होबार आशंका रही। एथिपाई यही 3 जिला को येलो अलर्ट जारी करा जायछि। आसंता 22 और 23 तारिख आड़क उत्तर पश्चिम बंगोपसागर एवं संलग्न उत्तर ओडिशा उपकूल में एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होबार संभावना रही। यही प्रभाव में 22 तारिख राज्य में पुणी थे वर्षार परिमाण बढ़िपे। अन्यपटे गत 24 घंटे बालेश्वर जिलार भोगुराई में सर्वाधिक 217 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड कराई। नुआ लघुचाप गठन पर राज्य में वर्षार प्रभाव केते पड़िबो ताहा उपरे पाणीपाग विभाग नजर रही। तेणु आगामी दिन में उत्तर और उपकूल ओडिशा लोक सतर्क रहा पाणीपाग प्रति छोट बड़ अपडेट उपरे नजर रखा पड़ो। तेबे पाणीपाग टेक्निक खबर जानापी आम चैनल को एवं सब्सक्राइब कर दिंतु। सब्सक्राइब कलापर पाखे बेल आइकन क्लिक कर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखु, जहाँफल जब भी जेकोसी लेटेस्ट न्यूज अपडेट कले आपण मैंने सर्वप्रथम नोटिफिकेशन माध्यम पाई परिबे।